हराम परिंदों और हराम जानवरों का कारोबार करना कैसा है। हराम परिंदे जो हैं या हराम जानवर हैं, उनका कारोबार तो ठीक नहीं है। लोग कौवों का कारोबार करते हैं। ये कौवा हराम है, इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर जगह पर कत्ल करने का हुक्म दिया हुआ है। इसी तरह लोग कुत्तों का कारोबार करते हैं। इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुत्ते की कीमत हराम है। हदीस में यह भी लफ्ज़ है नहा अन थमनिल कल्बे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुत्ते की कीमत लेने और देने से मना फरमाया है। तो इसी तरह जो हराम जानवर हैं, जिनको किसी तौर पर भी घर में रखने की भी गुंजाइश नहीं है, इजाजत नहीं है और फजूल खर्ची है उनको पालना, उनकी खरीदो फरोख्त भी जायज़ नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली की बै से भी मना किया हुआ है। इस तरह शेर या चीता जो आजकल इसका भी कारोबार हो रहा है, लोग अपने घरों में रखते हैं, तो ये भी इस्लाम के अंदर हलाल और जायज़ नहीं है। अलबत्ता तोते, ये जो ऑस्ट्रेलियन तोते हैं या इस तरह की चिड़ियाँ हैं, इनके कारोबार में कोई हर्ज नहीं है। ये हलाल हैं, ये हराम नहीं है। इनके हराम होने की किताब व सुन्नत में कोई दलील नहीं है।